तो भाई आप अगर अभी एक फोन लेने के लिए सोचेंगे तो आप यही सोचेंगे कि मैं वीवो का मोबाइल लूंगा या फिर सैमसंग, रेडमी, ओप्पो, पोको या रियलमी का मोबाइल लूंगा। बात तो सही है। नहीं भाई, बात तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपने एक ऐसे मोबाइल ब्रांड को मिस कर दिया है जो कि इंडिया में बहुत ही तगड़े फोन को लॉन्च करता है, वो भी कम प्राइस के ऑप्शन में। ये क्या बात करता है यार? सही बात करता मैं। उस मोबाइल ब्रांड का नाम है मोटोरोला। क्यों सिर्फ नाम ने ही हिला डाला ना? भाई इस मोबाइल ब्रांड का 8000 का भी मोबाइल खरीदेंगे ना तो आपको पंच होल स्टाइल में डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। अगर आप वहीं पे 17 से 18,000 का फोन खरीदेंगे तो आपको वाटरप्रूफ फोन मिल जाएगा। और ये ऐसा मोबाइल ब्रांड है जो कि अपने मोबाइल के रियर में 200 मेगापिक्सल का कैमरा सबसे पहले दिया।